आज हम आपके साथ भिंडी और चिकन की रेसिपी शेयर करेंगे जो कि इजी है और बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बनता है ये चिकन और भिंडी का सालन। तो वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो ये सारी चीज़ें मैंने कट करके रख ली। प्याज अदरक लहसुन की पेस्ट बना ली और भिंडी भी कट करके रख ली। तो इसको भिंडी को हमने फ्राई कर लेना है पहले ऑयल में, ठीक है जी। तो इसको हमने ऑयल करना है। ये भिंडी इसको मैंने तकरीबन 800 ग्राम भिंडी है ये हमारी, ठीक है जी। और 800 ग्राम ही चिकन लिया हुआ है हमने। तो ये भिंडी को फ्राई करके रख लेना है हमने, ठीक है। तो ये वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और घर में ट्राई करना है। ये बहुत ही मज़ेदार ये भिंडी का और चिकन का बहुत जोड़ है और ज़्यादातर लोगों को नहीं भी पता और यार लोग ट्राई नहीं करते। ये ट्राई करना चिकन और भिंडी के साथ आप मटन भी ट्राई कर सकते हो। तो ये प्याज को जिस तरह भिंडी में प्याज ज़्यादा ही थोड़ा इस्तेमाल होता है उसी तरह मैंने ये प्याज जो है ना ये 3 बड़े साइज़ के प्याज जो है ना वो कट कर लिए थे। इसको ज़्यादा हमने ब्राउन नहीं करना, हल्का सा ब्राउन किया। तो इसमें अब हम चिकन डाल देते हैं। तो इसको हमने चिकन में थोड़ा सा इसको हल्का सा इसको लाल उल करना है चिकन को और उसके साथ ही हमने अदरक लहसुन की पेस्ट डाल दी। तो अब यहाँ पे इसको सही तरीके से ज़रा हमने लाल कर लेना चिकन को और हमारा अदरक लहसुन जो है ना वो भी सही तरीके से ज़रा पक जाए। तो यहाँ पे साथ ही हम हरी मिर्च का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो हरी मिर्च भी डाल दी। तो अब यहाँ पे इसको सही तरीके से ज़रा हमने लाल कर लेना, पका लेना है। तकरीबन 80% हमने इसको यहाँ पे पका लेना है। तो यहाँ पे अब हम टमाटर ऐड कर देते हैं। टमाटर के साथ ही हम इसमें मसाले सारे ऐड कर देते हैं। हल्दी, लाल मिर्च, काली मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और कसूरी मेथी, ये सारी चीज़ें हस्बे ज़ायक़ा और ये हमने सब ऐड कर दिया यहाँ पे, ठीक है जी। नमक का इस्तेमाल भी कर दिया यहाँ पे। तो अब इसको यहाँ पे हमने थोड़ा सा हिला लेना है और इसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पे इसको हमने सही तरीके से ज़रा इसको पका लेना है। तो ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत जोड़ है भिंडी का और चिकन का। तो ये देखें जी हमारा ये इसको हमने सही तरीके से पका लिया। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने नींबू का इस्तेमाल कर दिया। तो यहाँ पे हम साथ ही धनिया का इस्तेमाल करेंगे। धनिया के साथ ही हम इसके ऊपर जो भिंडी हमने फ्राई करके रखी हुई थी वो इस्तेमाल कर देंगे। तो ऑयल का ज़्यादा मैंने प्याज और चिकन में ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया क्योंकि ये भिंडी ऑलरेडी फ्राई है तो इसमें भी ऑयल होगा। तो ये जब हम इसको मिक्स अप करेंगे तो करने के बाद इसको हमने 10-12 मिनट के लिए ढक के रख देना है और हमारा ऑयल भी अच्छा खासा इसमें आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा। तो 10-15 मिनट इसको ढक के रखने से क्या होगा कि हमारी ये भिंडी और ये चिकन ये 100% पक जाएगा और रेडी हो गया ये हमारा चिकन और भिंडी। तो ये वीडियो बहुत ही इजी है। ये इसकी रेसिपी जो है ना इसको आपने घर में ट्राई करना है। ये बहुत मज़ेदार बनेगी भिंडी और चिकन। तो वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। थैंक यू सो मच।